पहले हिंदी बोलते मैंने हिंदी बोली असलम भाई आज, आज संजय गायकवाड़ का जो वीडियो वायरल हो रहा है उसे कैसे देख रहे हैं आप तो <laughs> संजय गायकवाड़ का कारनामा सभी चैनल पे और मेरे ख्याल से सभी सोशल मीडिया पे चल रहा है और हम सभागृह में जब बोलते हैं कि राशन की दुकान के अंदर जो है वो सही क्वालिटी का खाना जो है गरीबों को दिया नहीं जा रहा है और बहुत सारा करप्शन इसमें हो रहा है तो सरकार जवाब देती है कि ऐसा कुछ नहीं है जब एम हॉस्टल के अंदर विधायकों को कैंटीन में सही तरीके से खाना नहीं मिलेगा तो महाराष्ट्र की जनता को कहाँ से मिलेगा और रही बात खाने के दर्जे का खाना का दर्जा अच्छे से अच्छा विधायको के लिए भी होना चाहिए और महाराष्ट्र की जनता के लिए भी होना चाहिए लेकिन सत्ता की चर्बी कितनी ज्यादा आप देख सकते हैं किस तरीके से जो है एक गरीब इंसान को मारा जा रहा है एक निहतः इंसान को मारा जा रहा है और सत्ता की मस्ती कितनी है कि उसके बाद कहते हैं कि मुझे जो है वो मार्शल आर्ट्स आता है मुझे जुड़ो कराटे आते हैं तो आप किसी कंपटीशन में जाइए वहां पे पार्टिसिपेट करिए इस तरीके से गरीब लोगों को मारना गरीब जनता को मारना मेरे ख्याल से ठीक पद्धतीने संजय सिरसाटनी संजय संजय गायकवाडनी एका गरिबावरती मारहाण केलेला आहे आणि आम्ही अधिवेशनामध्ये नेहमी सांगत असतोय की जेवणाचा दर्जा राशनचा दर्जा राशन शॉप मध्ये व्यवस्थित येत नाही फार मोठा करप्शन चालू आहे तर सरकारचा नेहमी जवाब असतो की नाही सगळं व्यवस्थित चालू आहे जर एम एल ए हॉस्टेल मध्ये आमदारांना व्यवस्थित जेवण भेटत नसेल जेवणाचा दर्जा चांगला नसेल तर साधारण जनताला कसा भेटणार आहे आणि सत्याचा माज की एवढा मारण करायचं आणि मग चॅनेल वरती जाऊन सांगायचं चा की मला मार्शल आर्ट येतोय म्हणून मी काही करू शकतोय तर याच्यावरती सरकारने गंभीर लक्ष दिलं पाहिजे